क्या होगा अगर रात के 2 बजे आपकी डोरबेल बजे और आपकी नींद खुल जाए और हर बार जब आप चेक करो बाहर कोई नहीं। सीमा की आंखें एकदम से खुल गईं। डोरबेल फिर से बजी। उसने दरवाजा खोला। कुछ नहीं, सिर्फ खाली अंधेरा। अगली रात फिर वही हुआ। अब वो डर गई थी। तीसरी रात उसने अपना सीसीटीवी लगा दिया। जब उसने वीडियो चेक किया, सीमा तो जैसे जम ही गई। फुटेज में उसका खुद का चेहरा था। वो खुद अपनी डोरबेल बजा रही थी, जबकि उसे तो सोते होना चाहिए था। मैं बाहर कब गई? वो धीरे से बोली। लेकिन फिर असली हॉरर शुरू हुआ। वीडियो में सीमा घूमी। उसने सीधा कैमरा में देखा और कहा, अब तुम्हारी बारी।